बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सोमवार 4 मार्च और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? आने वाले दिनों के दौरान एक मरतबा फिर बारिशों के 2 तगड़े सिलसिलों की बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में मतला जुज़वी अबरालूद रहने के अलावा बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मतला बरआलूद रहने और हल्की फुल्की बारिश का इम्कान। मुल्क के दीगर इलाकों में सुबह के औकात में कोहरा पड़ने का भी इम्कान, जबकि दिन के औकात में तेज़ धूप निकलेगी। बारिशों का ज़बरदस्त सिलसिला कल से मुल्क के जनूब मगरबी इलाकों से दाखिल हो जाएगा। 5, 6 और 7 मार्च के दौरान बारिशों का ये सिलसिला बतदरीज सुबह बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों और सुबह पंजाब के शुमाल मशरक़ की बालाई और वस्ती इलाकों से होता हुआ मुल्क से बाहर निकलेगा। इस दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, मरी रावलपिंडी, इस्लामाबाद, किता पटोहार, अटक चकवाल, जेहलम, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात, सरगोदा डिवीजन, खोशाब, डेरा गाजी खान, झंग, फैसलाबाद, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान। क्वेटा, ज़ोब, बारखान, ग्वादर समेत सुबह बलूचिस्तान और चित्राल, दीर, सवात समेत खैबर पख्तूनख्वा के भी बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशें मुतवक्के। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।